아니라 아까에서 들어온 말이 있다고 산두페 바나테 산두페 나오파란테 부클레 타입니다 बेसिकली उनको एटलीस्ट हम लोग का चेहरा तो दिखना चाहिए जब तुम लोग बात कर रहे हो या फिर जब सिखा रहे हो तो तुम लोग का एटलीस्ट एक्सप्रेशन से तो समझ में आ जाए कि तुम लोग को समझ रहा है नहीं समझ रहा है जो भी इशू है कैमरा जिस पॉइंट पे ऑफ रहे जब कैमरा जिसका भी कैमरा ऑफ हो जाएगा मैं वही पॉइंट पे उसको ये क्लास से निकाल दूंगी पहले एंड लास्ट वार्निंग है ये वार्निंग समझ लो कैमरा ऑफ हो गया समझो मैं यहाँ से तुम लोगों को क्लास से निकाल दूंगी ठीक है क्योंकि दो लेक्चर हो गए प्यार से समझा तुम लोगों को समझ में नहीं आया I will give you 2 minutes to all think and ask if you have any questions. Okay. So let us go to the next topic as there is a this what you have given in your design is not just you're sitting at one place and doing your monotonous job. ऐसा आपका काम नहीं होगा. आपका काम है creativity. आपका काम है concepts. आपका काम है सोचने का. आपका काम है लोगों को क्या चाहिए वो भी उनका mindset समझने का. ये सब है. Do you agree on? आपको ये समझ में आ रहा है कि आपका कौन सा प्रोफेशन बनने वाला है तो एग्री कैन जस्ट रेज योर हैंड एंड थम अप लाइक दिस तो व्हेन द वास्तुशास्त्र इज मोर कनेक्टेड विद द The science of Vastu Shastra also connected with the divine powers of natural intelligence and natural energies we can see. So, if the Vastu, if they design for the house or the place or the space is built as per those energy or vibrations, then it supports the thinking of the habitat. Habitat means जो भी वो करते हैं ये या वो factory में काम कर, office में काम कर. और प्रोसेस को उनकी जो एक्शंस है उनकी जो इमोशंस है वो सारी चीजों को वो सपोर्ट करते इट अलाइन वेरी ब्यूटीफुल क्रिएटिविटी का ये एस्पेक्ट बहुत कम होता है उनकी लाइफ सो यू नो द नेचुरल रिदम देयर इज अ नेचुरल रिदम इन एवरीथिंग हम लोग सुबह उठते हैं तो सूरज की रोशनी आती है यू नो सूरज का वो ईस्ट से साउथ ईस्ट ये सब सर्कुलेशन परफेक्ट होता है एवरीथिंग डे एंड नाइट एवरीथिंग इज इन ऑर्डर यू एग्री विद दिस हैव यू ऑब्जर्व सच थिंग्स एंड दिस रिदम एंड ऑर्डर इटसेल्फ इज अ बेस ऑफ वास्तुशास्त्र देन वी कंसिडर एज अ लिविंग ऑर्गेनिज्म हमारे एक बायोलॉजी में भी ऑर्डर द फूड वी टेक द डाइजेशन सिस्टम द फूड दैट इज नॉट digested it is automatically thrown out of the body so everything I meant to say everything is in a certain order system and rhythm so you need to understand this natural rhythm the order and work according to these things so this order is again followed by five elements that is these five elements or these sectors are governed by the laws as I told you earlier जैसे मैंने पहले बताया कि भगवान कैसे बने कि जो हमारी लाइफ सपोर्ट सिस्टम करते हैं तो ऑक्सीजन देते हैं
वरुण देव हो गया, अग्नि देव हो गया, तो यही सब जो पंच तत्व है उनको एक भगवान बनाया. एंड दीज ऑल दीज एलिमेंट्स और गॉड्स इन्फ्लुएंस आवर लाइफ, इनको भी प्रे करते थे, इनका भी ज्यादा से ज्यादा पूजा करते थे. So what has happened? Our Indian culture, you need to understand, we will be practicing the people's oriented professional practice. Our Indian culture hai wo sare tyohar hai jo bhi hai wo celebrate karte hain. Aur celebrate jab karte hain to jo bhi usme change aata hai, jaise Ganesh ji hai to season change ho gaya, Shravan ho gaya to hamari digestive system bahut weak ho jati hai, to normally sab log upvas karte hain. You know the culture practices, celebration, all the Utsavas are very scientific, thoughtfully created, and we are still following those systems. So, ye cultural, agar aapka concept clear hai, watching concept clear hai, the rhythm aapko samajh mein aata hai, living organism samajh mein aata hai, then you will be definitely connect with the people and do the Vastu practice and interior Vastu practice very, very well. So there are five Ishvara, we can say the gods. The Brahma is the creator. Agni is again that manages everything, whatever you want to require, that is the destructive energy. Varun gives us the heat, oxygen, and the air element, the Vastu and our fire rhythm aspect that is related to wind. And the Yama and Daemon are the, those are the waves which give us the moksha. We can say in scientific or very layman language ki jo bhi prithvi par jo bhi janam leta hai wo nikal jata hai. It has a limited time. And being human, we need to understand we have a very much limited time, and we should behave with the right understanding, with right awareness, how to use our time for our own benefit, for the society or others. So as you are very You are at a certain age that the COVID has changed everything, and it is a bit deviating this for your own benefit. Understand that there is so much disruption after COVID. जैसे बहुत सारे jobs लोगों के चले गए हैं, बहुत सारा changes आ गया है, health का issue ज़्यादा बढ़ गया है. Most important disruption कौन से इसमें आ रहा है? यू कैन सी कि अभी जो हम गाड़ी चलाते हैं वो ईवी मोटर्स आने यहाँ पे टाटा ये है या फिर टेस्ला इलॉन मस्क है. तो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स आने के बाद वो सेल्फ ऑटोमेटिक सेल्फ ड्राइविंग होगी, ऑटोमेटिक व्हीकल्स होगी, तो ड्राइवर्स की जरूरत नहीं होगी, पेट्रोल की जरूरत नहीं होगी, पेट्रोल पंप की जरूरत नहीं होगी. यू कैन सी दिस चेंजेस विल हैपन विद इन नेक्स्ट 10 ईयर्स. Another, I know the company, they are into the robotics, and उन्होंने ऐसा एक रोबो बनाया है कि जिसको खुलते उसमें आप रेसिपी फीड कर दो, वो बना के विद इन 1 आवर वो प्रोड्यूस करता है. दैट मीन्स द होटल इंडस्ट्री और कोई शेफ की जरूरत नहीं. बट आई मीन टू से एवरीथिंग ऑलमोस्ट मेनी थिंग्स विल बी ऑटोमेटेड आफ्टर 10 ईयर्स. एंड सेकंड थिंग, मेनी ह्यूमन एक्शन और एक्टिविटीज human resource will be replaced by the robot. So I really think you are in a good profession, you are an interior designer. Aapka jo profession hai wo robot ya koi automatic machine replace nahi karta. So you are in a very safe, and you can nurture and very well start with good practice. When you will be out of the college, there the change will happen, start happening by the time. And you will understand that you are a very blessed profession. I want you to all take this very, very serious. This is out of the subject, but it is happening for you all. Do you agree? Do you understand why? What is my message to you all? Can anyone reply? Yes. आप
समझ में आता है कि आजू बाजू में क्या हो रहा है दुनिया में, वर्ल्ड में? आर यू अवेयर ऑफ ऑल दिस थिंग डेंजर? नहीं, उनको उतना ही सिर्फ पता है जितना इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पे दिखता है. नहीं मैम, उनको उतना ही पता है सिर्फ जितना इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पे दिखता है. उनको है ना उतना ही समझ में आता है जितना फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पर दिखता है. आवाज आ रही है मैम? मैम ने लिफ्ट कर दिया मीटिंग. अरे एटलीस्ट आंसर करो. हाँ नहीं, एटलीस्ट वो तो रिस्पॉन्ड करो. हमारे सामने कैसे रिस्पॉन्ड करते हो? नहीं समझ में आया फिर भी बोलते हो 10-10 बार. नहीं मैम, नहीं समझ में आया. तुम लोगों का इम्प्रेशन गलत पड़ रहा है. एटलीस्ट रिस्पॉन्ड करो. नहीं समझ में आया, नहीं बोलो. हाँ समझ में आ रहा है तो हाँ बोल दो. कौन यहाँ पे तुम लोगों को जज थोड़ी करने वाला है? तुम लोगों के लिए है ना ये, जहाँ 20 लेक्चर है. अगर तुम लोगों को नहीं समझ में आया, अगर 25 लेक्चर्स करने हैं, नो इशू. एम क्या है कि तुम लोगों को समझ में आना चाहिए. एक मिनट में देखती हूँ, मैम का शायद नेटवर्क का इशू है. दो मिनट में मैम ज्वाइन हो जाएंगे. कितना फटाक से कैमरा ऑफ हो जाता है ना, नजर ही लग जाएगी तुम लोगों को. देख लेंगे हम लोग तो, इतने जो सुंदर हो तुम लोग. बेशरम हो, सुंदर नहीं बेशरम हो तुम लोग. कितनी बार भी एक चीज बोली ना, समझ में नहीं आती तुम लोगों की. कहाँ पे कहाँ तक आपने, आपको मेरा क्वेश्चन समझ में आ गया सबको? क्या आजू बाजू में चल रहा है वो समझ में आ रहा है, क्या हो रहा है, क्या होने वाला है? बिकॉज आगे का आपका लाइफ है ना, तो यू नीड टू अंडरस्टैंड एवरीथिंग व्हाट इज ऑल गोइंग अराउंड इन द वर्ल्ड, राइट? अरे रिस्पॉन्स तो करो एटलीस्ट कोई तो. ऐसे नींद में हो ऐसे लग रहा है, एनर्जी दिखाओ कुछ तो. यस मैम. मेडिटेशन, ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, फिजिकल एक्सरसाइजेस, पर कुछ तो एनर्जी होनी चाहिए कि नहीं? आई एम 54, तो मेरे एनर्जी देखो, आपकी एनर्जी देखो, फर्क है कि नहीं? आई वांट यू, आई वांट टू सी यू ऑल वेरी वेरी एनर्जेटिक फ्रॉम मंडे ऑनवर्ड्स. ओके ओके मैम. Because it's your life, so no one will manage your life. Actually, okay, ठीक है. Coming back to the topic, तो ये पंच तत्व है वो सभी कुछ हमारे लाइफ में इंफ्लुएंस करते हैं. ब्रह्म स्थान में ब्रह्म का स्थान होता है, ब्रह्म देवता. That is the creative energy in this world. And जो ईशान कोण है जहाँ पे हम नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं, वहाँ पे शिव का स्थान होता है और वहाँ पे हम देवालय की स्थापना करते हैं.
यमा या डेमन जो है देवता है वो नैरुत के भाग में हो, यहाँ पे सूरज की रोशनी नौकी से जो ऊर्जा आती है वो नॉक्यूस में जाके ड्रेन हो जाती है, तो उसका रिजोल्यूशन का स्थान तो सूरज का अर्थ होता है, उसी तरह वो एनर्जी भी वहाँ पे थोड़ी डिसिपेट हो जाती है, तो वहाँ पे यम का स्थान वेस्ट जो है डायरेक्शन वहाँ पे वरुण देवता का वायु वहाँ का ग्रह होता है शनि। ये मैं आपको आगे जाकर डिक्टेशन दे दूंगी तो आपको ये इजी रहे। The spirit of the house was called Vastu Purusha. Vastu Purusha जो मैंने बताया कि शिव के जो उनके शरीर से निर्माण हुआ था और वो एक माइथोलॉजिकली कंसेप्ट क्लियर किया हुआ है इसमें वास्तु वास्तु शक्ति उसका प्लेसमेंट ऐसे होता है कि नॉर्थ ईस्ट में उसका सर होता है और वो नॉर्थ वेस्ट में उसके पैर होते हैं, उस तरह से वो ऐसा सोया हुआ दिखाया है, फ्लेक्सिबल वो रहता है। यहाँ पे वास्तु पुरुष मंडला इज वेरी ब्रह्मा एंड इट इज ऑलवेज केप्ट ओपन फॉर दैट इज कंस So if the various activities in a house or in a shop or place, these are directionally channelized as per the principles of Vastu, then we can draw the powers of the nature from the nature. The natural energy hai वो इंसान को वो व्यक्ति को सपोर्ट करती है, बट व्हाट हैपेंस वंस दिस इमेज फोर्स ऑफ द अलमाइटी एक्चुअली बिगिंस टू सपोर्ट अस ऑल आवर ऑब्जेक्टिव्स आर फुलफिल्ड वेरी इजीली स्पॉन्टेनियसली एफर्टलेस, मतलब लाइफ में उनको संघर्ष नहीं करना पड़ता है, वो सारी चीजें है वो ऑटोमेटिकली हो जाती। तो ये सारी ऊर्जा में सन इज द मेजर कॉस्मिक एंटिटी विच रेडिएट्स लाइट एंड फॉर द एंटायर यूनिवर्स और इट इज कॉल्ड द सोल ऑफ द यूनिवर्स। हमारे शरीर में भी आत्मा का कारक सूर्य है, तो ऐसे बताया जाता है कि सूर्य आत्मा जगस्तस्तु कश्चा, ऐसा एक संस्कृत में श्लोक है। तो प्रिंसिपल्स ऑफ वास्तु अलाउड्स ह्यूमन बींग्स एंड सोसाइटी विद इन ऑफ दिस एग्जॉस्टिव सोर्स ऑफ द एनर्जी because of the sun. Sun is ruling the whole universe. सारे planets है, हमारी earth है, जो है सूरज की रोशनी से ही हमारा अस्तित्व। तो वास्तु शास्त्र के principles से अगर कुछ भी करते तो जैसे मैंने बताया कि हमारे thoughts है, speech है, actions है, वो एक नेचुरल रिदम में आती है, इसी तरह से हमारी जो अंदर जो शरीर में पंचतत्व है उसका भी बैलेंस ठीक से रहता है। इसी तरह पहले टेंपल्स वगैरह डिजाइन होते थे, टाउन प्लानिंग भी इसी तरह से होता था। आप कभी कहीं देखोगे अगर टाउन के पुराने जमाने में कैसे होता तो सेंटर ऑफ द टाउन वॉज केप्ट एम्प्टी बिकॉज टाउन को भी वास्तुशास्त्र एप्लीकेबल है, फ्लैट को भी है, पैलेस को भी है, मंदिर को है, जहाँ कहाँ भी कंस्ट्रक्शन है, स्ट्रक्चर है, वहाँ भी वास्तुशास्त्र आ जाओ। तो पुरानी घर है या टेंपल है या फिर पैलेसेस है, वहाँ पे सेंटर का जो है ब्रह्म स्थान उसको एम्प्टी रखते थे और वहाँ से वो डिवाइन एनर्जी रिसीव होती।
क्रॉस वेंटिलेशन का भी वहाँ पे इजीली हो जाता है। अभी के घर में ये पॉसिबल नहीं है, वी नीड टू कंसीडर द मॉडर्न हाउसेस बीइंग ऑफ दैट सिस्टम, वी नीड टू कंसीडर हाउ टू क्रिएट दैट क्रिएटिव एनर्जी ऑफ द ब्रह्मा यूजिंग इंटीरियर डिजाइन। यहाँ पे ये उसका एनर्जी का बैलेंस करने का काम हमारा होता है एज इंटीरियर ऑफ वास्तु टू लीव द हैप्पी एंड प्रॉस्पेरस। So, do you all believe in karma? Because this Vastu Shastra is the divine science. It's practical, logical, and also spiritual. So, do you all believe in karma? Law of karma. Our karma, which is the fal milta hai, which is said in Bhagavad Gita as well. So, if we do karma correctly, और द होल यूनिवर्स इज अ कंपोजिशन ऑफ फाइव एलिमेंट्स, फायर, एयर, स्पेस, अर्थ, वाटर। अगर ये सिस्टम की पूरी अच्छी तरह से बनती तो आवर बॉडी रिसीव्स इंटरनल एनर्जीज फ्रॉम दीज एनर्जीज, जो प्रोटीन्स है, कार्बोहाइड्रेट्स है, फैट्स है, एक्सटर्नल एनर्जी से हीट है, लाइट है, साउंड है, वेव है, ये सब आता है। तो ये सारा कॉन्फ्लुएंस जिसको बोलते हैं, या हम संगम कह सकते, संगम इतना अच्छे से होता है और जो भी लाइफ है वो स्ट्रगल फ्री हो जाती है। कोई भी सक्सेस अगर बहुत हार्डवर्क करके मिलती है तो उसमें आगे जाके मजा नहीं आता, बट अ पर्सन गेट्स इट वेरी इजीली विद मिनिमम एफर्ट्स एंड हैप्पीली, उसमें आनंद अगर हो तो ज्यादा अच्छा लगता है। दैट इज द कंसेप्ट ऑफ वास्तु शास्त्र व्हिच टेल्स एवरीवन टू अचीव दिस इक्विलिब्रियम इंटरनल एंड एक्सटर्नल एनर्जी। इक्विलिब्रियम ये इम्पोर्टेंट है। तो आगे हम देखते हैं कि कैसे ये लाइफ फोर्स और इसकी साइकिल कैसे मर्ज होती है, जो कॉस्मिक फोर्स है जिसे बोलते हैं वो कैसे होता है एनर्जी साइकिल। इट हैज आप यू कैन टेक दिस एज इक्वेशन बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड क्वेश्चन विल बी ऑन सच टॉपिक। तो सोलर एनर्जी है, वो फायर है, सूर्य से आती है। डू हैव ऑल बुक एंड पेन? यू डोंट हैव, जस्ट टेक इट। सो राइट इज द सोलर एनर्जी दैट इज फायर एलिमेंट, विंड एनर्जी दैट इज एयर एलिमेंट, रेन है वो वाटर एलिमेंट है, ग्रेविटेशनल एंड मैग्नेटिक फोर्स जिसे जो है वो अर्थ एलिमेंट, जो साउंड है वो है स्पेस एलिमेंट, सोलर है वो फायर एलिमेंट है, विंड है वो एयर एलिमेंट है, रेन है वो वाटर एलिमेंट है, ग्रेविटेशनल एंड मैग्नेटिक है वो अर्थ एलिमेंट है, और साउंड है वो स्पेस एलिमेंट। So let us understand the directions. There are 8 directions and one is the center part. Any question? So we know that we are on the surface of the earth and the earth वो curve है, earth pole है, उसके surface पे हमें ऐसे straight दिख रहा है, but it's not like that. It's the curve we are standing on. So we get the 4 main directions, east, west, north and south. और जो चार है बाकी वो सब directions हैं, वो है south east, south west, north east and north east. Every direction has its own importance in Vastu Shastra. हर एक को एक जो है सब directions है वो तत्व से जुड़े, element से जुड़े, और मेन डायरेक्शन से वहां पे वो एलिमेंट की देवता का वास है। इसलिए डायगोनल जब भी आप देखते हो कोई भी वास्तु को, वहां पे संघर्ष ज्यादा रहता है,
तो डायगोनल वास्तु इज नॉट गुड वास्तु. डायगोनल मीन्स मेन डायरेक्शन है वो कॉर्नर में चल. ओके तो नाउ वी विल सी फर्स्ट डायरेक्शन दैट इज ईस्ट डायरेक्शन. यू कैन नोट डाउन the east direction belongs to the Lord Indra. There are 45 devatas in the Vastupurusha Mandala that we will be learning later on. First and all is main direction. So the east direction belongs to the Lord Indra and the sun rises from the east, and this direction is given the first position. Why first position? Because Yogi Kaya mentions that Surya Kurja sabse important brings prosperity, childbirth, our life force, everything is connected with the sun. That is why this is the most important direction. The principal god of this direction is Lord Indra. Again, the Lord Indra is considered as the king of the Swarga or all the devatas, the leader of the all devatas. It gives prosperity and health. In all, there are 9 gods. हरेक डायरेक्शन को 9 डिवीजन में पार्ट्स होते हैं उसके, वो डिग्रीज के अनुसार हम देख सकते हैं. यहाँ पे ईस्ट में 9 देवता कौन से हैं ये आप लिख लो सब लोग. फर्स्ट है नॉर्थ ईस्ट में आता है शिवा, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में शिवा आता है, इसको शिखी पद भी बोलते हैं, जहाँ पे वासु पुरुष का सर रहता है. सेकंड होता है पंचन्य, थर्ड होता है जयंत, फोर्थ इज इंद्र दैट इज सेंट्रल, फिफ्थ इज सम दैट इज अगेन इन द सेंटर. सत्य सेवंथ इज भूष एच आर यू एस एच, आकाशा फायर एलिमेंट या अग्नि देवता कहाँ पे आता है, जो ईस्ट का और साउथ का जो कॉर्नर होता है वहाँ पे एग्जैक्टली साउथ ईस्ट कॉर्नर में ये अग्नि देवता. जैसे मैंने कल बताया कि सूर्य की जो है वो ऊर्जा तीर्थ स्वरूप ज्योति स्वरूप होती है, जैसे सौम्य है, और साउथ ईस्ट में अग्नि है वो प्रबल अग्नि जिसे बोलते हैं वो है. तो अग्नि का ये स्वरूप यहाँ पे अलग अलग होता है. नाउ हम अभी वेस्ट डायरेक्शन का देखते हैं. बिफोर दैट आई विल शेयर इमेजेस. आई थिंक यू मस्ट हैव रिसीव्ड और आई डोंट नो एग्जैक्टली बट आई विल ट्राई टू शेयर. Have you all received the images? Shraddha ma'am? Yes ma'am. Yes ma'am. Yes yes. So, sabko images bhej diye hai na? Haan haan, maine send kar diye. Yes. Haan, send kiye to usme bhi clarity aa jayegi. Jo file mein se wahan pe ye sabhi urja ka bahav kaise hota hai, swasti ka aakar rehta. Swasti jaise hai na? राइट से होके क्लॉकवाइज सारी ऊर्जा ऐसे ही होती, जो स्ट्रीमिंग है एनी एनर्जी स्ट्रीमिंग इज दैट वे. एक रूल मैं बताती हूँ, यू कीप दिस इन माइंड व्हेनेवर यू प्रैक्टिस आइदर वास्तुशास्त्र और इंटीरियर वर्क. एक रूल है, नेचुरल रूल है कि पॉजिटिव एनर्जी है वो हमेशा सर्क्यूलर फॉर्म में उसका मूवमेंट होता है, एनी काइंड ऑफ पॉजिटिव. और निगेटिव एनर्जी है वो स्ट्रोक जैसे आते, एक कोई एरो होता है ना इस तरह से वो शूट अप. ओके
तो हम जो ग्रेविटेशनल फोर्स से जो भी एनर्जी एब्सॉर्ब करते दैट इज अगेन इन द फॉर्म ऑफ द स्ट्रोक. और जो हम लोग फीमेल लोग लेडीज लोग ये ज्वेलरी पहनते हैं ना पायल पहनते हैं कान में कुछ पहनते हैं ये सब फीमेल्स हैव 70% वाटर एंड दे टेंड टू एब्सॉर्ब मोर एंड मोर नेगेटिविटी फ्रॉम दिस ग्रेविटेशनल फोर्स और सराउंड. That is why जो अगर चांदी की पायल है that has that ability, उसमें chemical properties और ऐसे properties होते हैं कि कोई भी negativity है stroke से आती है तो उसको वो control करता है, circular करके वो control हो जाता. So you understand this circulation of the energy. Okay, so so we will move forward to the waist direction. Waist direction belongs to the Lord Varuna. About air element who has control and power over the rain and water. Barish aur rain. The principal gods of the wind waste direction are Rog, disease, Paap yani sin jo hai, Shesh is naam, Asura, Raman, Varuna. Then the Pushpa Devata or can say Kusumata. सुग्रीव द्वारपाल एंड पितर. ये पितर देवता जो है वो साउथ वेस्ट कॉर्नर में जाते. यू कैन सी ऑब्जर्व ईस्ट में है वो क्रिएटिव एनर्जी या सभी जो देवता है दैट आर वेरी पॉजिटिव काइंड ऑफ एनर्जी. बाहर जाना वेस्ट में जो है वो सारे डिस्ट्रक्टिव एनर्जी है लेकिन उनको देवता बताए. एक्चुअली वो राक्षसी है को देवता करके बताया. बस अगर हमारे घर में कोई भी आता है तो उसको खुश करते हैं तो वो तकलीफ नहीं देता है ना कोई भी आता है. और राक्षस को तो पहले प्रसन्न करना चाहिए. वेस्ट डायरेक्शन की ये देवता आगे नहीं रखते. वेस्ट डायरेक्शन इज बाय डिस्क्रिप्टिव बिकॉज सन का सन सेट इन द वेस्ट डायरेक्शन. तो फर्स्ट इज रोग दैट इज डिसीज. सेकंड इज पाप दैट इज सीन. थर्ड इज शेष दैट इज नाग और कोबरा. Fourth is Asur, that is Demon. Fifth is Varun. Sixth is Pushpa Devata. Or Kusumadanta. Seventh is Sugriva. Eighth is Dwarapala. Is Pitara. Out of these gods, Roga, Papa, Asura, Dwarpal, and Pitar are having cruel powers. Is यहाँ पे अगर main entrance हो Roga, Papa, Asura, Dwarpal या Pitar इसमें main door हो तो उसके consequences बहुत ही serious होते. So make a point of this as well. Next direction is direction. The principal gods of this direction is Kuber. Kuber जो है वो सारा कुछ लक्ष्मी का या सभी देवताओं का जो खजाना है wealth है वो कुबेर अपने पास रखता है. Whenever required, that is like bank. Whenever required, he just give to whatever is required. Kuber has ability to store infinite wealth, you can say. And prosperity as well. इसको जमा करके रखना है और उसको बढ़ाना ये काम कुबेर का रहता है. Gods on this side, north side are first है वो दीति, second है अदिति, third is सर्प. यहाँ पे जो सर्प है वो शिव के गले में रहता है या गणेश जी के कमर पे रहता है वो सर्प. बेस में जो शेष बताया है जो शेष है उसके ऊपर जो विष्णु रहते हैं विष्णु का वास रहता है वो शेष है. यू नीड टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस. थर्ड इज सर्प. फोर्थ इज सोम ये चंद्र. फिफ्थ इज बल्लाट. सिक्स गॉड इज मुख्य मेन और प्रिंसिपल. सेवन इज
seventh is Naga. All these are auspicious gods giving happiness and prosperity. और ये सारे देवता है वो शुभ है. One out of these are negative. But यहाँ पे अगर शुभ देवता के स्थान पे अगर कुछ negative चीजें से अभी WC वहाँ पे हो या फिर वहाँ पे एनर्जी का सर्कुलेशन नहीं है, ब्लॉकेज हो, तो इट गिव्स नेगेटिव रिजल्ट. नेक्स्ट डायरेक्शन इज द साउथ डायरेक्शन. लॉर्ड यमा इज द प्रिंसिपल लॉर्ड ऑफ दिस डायरेक्शन. ये यमा का बाय डिफॉल्ट स्थान होता है. यहाँ पे बाकी सेवन लॉर्ड्स है. फर्स्ट है उषा, सेकंड है वितथा, यमा है, वृतांत है, गंधर्व है, गुंगराज सेवंथ है, मृग. साउथ डायरेक्शन इज बैंड फॉर ऑल ऑस्पिशियस फंक्शन. डायरेक्शन में सबसे खराब ऊर्जा होती है वो भी तत्व की होती है, लेकिन वहाँ पे क्रिएटिव काम कोई नहीं करती है. ऑस्पिशियस शुभ ऊर्जा वहाँ पे नहीं रहती है. वहाँ पे बेडरूम होना अच्छा होता है बिकॉज वन शुड वर्क इन नॉर्थ डायरेक्शन इन डायरेक्शन, और काम करके थक के बाद में आके जो रेस्ट करना है, सोना है, आराम करना है, उसके लिए बेस्ट है. नेक्स्ट डायरेक्शन इज साउथ. साउथ ईस्ट डायरेक्शन जो अग्नि तत्व की दिशा. सो दिस डायरेक्शन लाइज बिटवीन साउथ एंड ईस्ट डायरेक्शन. साउथ और ईस्ट का जो कॉर्नर होता है वो साउथ. बाय डिफॉल्ट फायर एलिमेंट ही यहाँ है. यहाँ पे पानी होना इज वेरी अग्नि. फायर इज द प्रिंसिपल गॉड ऑफ दिस साइड. This direction is used for home or havana. The kitchen वहाँ पे होना चाहिए. Anything that is related to the fire element, you need to place all these things in this zone. यहाँ पे computers के हमारे server होते हैं, बड़े बड़े ऐसे, वो भी यहाँ पे रख सकते हैं. यहाँ पे शुक्र का वास होता है. यहाँ पे ये communication का भी zone है. South is the zone of communication as well. यहाँ पे ये server होना चाहिए. होम भवन यहाँ पे होना चाहिए. यहाँ पे पिट नहीं होना चाहिए, मतलब यहाँ पे कहीं वेल है या खड्डा है, यू नो इट इज वेरी वेरी इनऑस्पिशियस. वो अनटाइम डेथ बताता है. एक्सीडेंट का भी यहाँ पे दोष है, तो एक्सीडेंट भी हो सकता है. Ideally, the as per interior of Vastu, the kitchen should always be in this direction. There is a Nabha Pada. You can place the kitchen on the this position. The next is southwest direction. Southwest is the corner of south and west, exact corner. कॉर्नर बिटवीन साउथ वेस्ट डायरेक्शन नोन एज नैरुत्य पद. वहाँ पे जो भी नॉर्थ ईस्ट से जो एनर्जी आती है, कोई भी वास्तु हो, घर हो, पैलेस हो, मंदिर हो, कोई भी जहाँ पे चार दीवारें हैं कंस्ट्रक्शन, वहाँ पे एनर्जी आती है. कॉस्मिक एनर्जी, शुभ ऊर्जा जिसे बोलते हैं, वो नॉर्थ ईस्ट से आती है, और नॉर्थ ईस्ट से आके घर में सर्कुलेट होके उससे जो भी निगेटिव एनर्जी क्रिएट होती है वो साउथ वेस्ट में जाके ड्रेन हो जाता है. इसलिए साउथ वेस्ट इज एज मच एज इम्पोर्टेंट जस्ट लाइक द नॉर्थ ईस्ट. इसमें दोष नहीं होना चाहिए, अदरवाइज निगेटिव एनर्जी घर में ही सर्कुलेट होके उसका इफेक्ट ठीक नहीं रहता. दिस इज अबाउट द साउथ वेस्ट डायरेक्शन. आई हैव शेयर्ड द इमेज एंड यू विल फाइंड ऑल दिस देवतास दैट इमेज. यू कैन नोट डाउन एंड स्टडी इट वेल for next 2 days. The next direction is the northwest direction. This direction is in the exact corner of north and west direction.
जहाँ पे विंड एलिमेंट है और नॉर्थ का वाटर एलिमेंट है उसका एग्जैक्टली कॉर्नर में. यू कैन सी कि जो भी कॉर्नर है वो दोनों मेन डायरेक्शन के जो है देवता है उसके कंफ्लुएंस से या उसके कॉम्बिनेशन से बना हुआ होता है. ये डायरेक्शन है वो वायु देवता का, वरुण देवता, गॉड ऑफ द विंड. एयर इज नेसेसरी, हमें ऑक्सीजन ये सब चाहिए. उसका उसको ये डायरेक्शन गवर्न करता है. स्ट्रक्चर शुड नॉट बी बिल्ट इन दिस डायरेक्शन. जो भी कंस्ट्रक्शन करते हैं अगर नॉर्थ ईस्ट में बहुत ज्यादा लोड दिया या बहुत ज्यादा हाइट बढ़ाई या फिर वजन बनाया तो इसका जो एयर एलिमेंट बिगड़ जाता है वास्तु में. और फिर वो वास्तु में जो भी काम करते हैं रहते हैं उनकी हेल्थ पे और प्रोग्रेस पे भी इफेक्ट होता है. बिकॉज दिस इज दिस डायरेक्शन इज ऑल्सो रिलेटेड टू द एयर एलिमेंट. और वॉट एवर यू कीप इन डायरेक्शन विल बी ऑलवेज इन मूविंग. मैं एक आपको एक टिप बताती हूँ. अगर घर में बीमारी नहीं चाहिए तो वॉट इज द रूल. You can. हेलो. यस मैम, ये टॉपिक फिर से रिपीट करेंगे क्योंकि आवाज नहीं आया था मैंने. अच्छा, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है वो एयर एलिमेंट से जुड़ा हुआ डायरेक्शन. यहाँ पे वायु देवता है और अगर यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करते हैं वायु तो हमें ऑक्सीजन तो चाहिए होता है. वी आर नॉट अवेयर. हम लोग अगर खाना नहीं खाते तो दो दिन ठीक है चलता है, लेकिन हमें ऑक्सीजन या ब्रीदिंग ना करके हम लोग नहीं जी सकते ना, 10 मिनट भी होल्ड नहीं कर सकते. दैट इज वाई दिस डायरेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए, वजन ज्यादा नहीं होना चाहिए, हाई रिस्क कोई भी ये नहीं हो. अगर वैसे करते तो एयर एलिमेंट का सर्कुलेशन वो जगह में ठीक से नहीं है. एयर एलिमेंट का सर्कुलेशन ठीक नहीं रहता है तो नेचुरली वो घर में यू कैन सिंपली ऑब्जर्व. बिकॉज दिस साइंस इज अगेन द ऑब्जर्वेशन. अभी से आप ये काम करो कि आपका थिंकिंग या लॉजिक या कंसेप्ट इतने क्लियर रखो कि जहाँ कहीं भी जाओ तो आप ऑब्जर्व करो ये घर में लंग्स डिसीज है या यही घर में कोरोना है, तो इनके कौन से डायरेक्शन में दोष हो सकता है. विच एलिमेंट इज अफेक्टेड बिकॉज ऑफ सम काइंड ऑफ फॉल्ट इन दोज जोन्स ये आप देख सकते हैं. तो एयर एलिमेंट अगर बिगड़ा है तो लंग्स के डिसीज होते हैं, बच्चों की शादी अब ये नहीं होना, ये नहीं होता. ऐसे यू कैन ऑलवेज ऑब्जर्व. एक मैं यहाँ पे वास्तु टिप देती हूँ सबको. जैसे कि अभी कोरोना का अभी भी चल रहा है, अगर बीमारी नहीं चाहिए आपको तो कीप ऑल द मेडिसिन. आपका जो भी डिब्बा है मेडिसिन का दवाई का वो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में जाके रखो एयर एलिमेंट. वो दवाई आपको लगेगी ही नहीं बिकॉज दैट इज इन विंड एलिमेंट. तो जो विंड एलिमेंट है वो मूव ऑन होता है. और यही डिब्बा अगर आप साउथ वेस्ट में रखते हो इट विल बी इन यूज. रिकरेंटली उसको यूज में लाओ. तो ये कैसे आपको ये लॉजिक आना चाहिए कि दिस इज फ्रॉम द थियरी सब्जेक्ट. आपको ये लॉजिक, ऑब्जर्वेशन और कंसेप्ट क्लियर होना तो आपको इंटीरियर डिजाइनिंग एज पर वास्तु यू कैन easily do it. ये आपके दिमाग में logical या thinking में बैठ जाए. Okay? कैसे लग रहा है आपको ये सारा? ऐसे tips वगैरह आपको मिलेंगे. आप अपने friends को भी बताओ ये study करो कर. Okay? So next direction is north east direction. Any question or any more questions? जो भी अभी तक पढ़ाया. Okay. अभी नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है जो मैंने बताया कि सबसे ज्यादा घर में शुभ ऊर्जा से आता है. नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन द गॉड हिमसेल्फ रूल्स दिस डायरेक्शन. जितने भी ईश्वर की शुभ ऊर्जा है वहीं पे वहां पे वास ही होता है. शिव का वास वहीं पे होता है. तो नॉर्थ ईस्ट में कोई भी कंस्ट्रक्शन ना हो, वहां पे कोई वजन ना रखे, जैसे अलमारी रखी है या कुछ टॉयलेट्स है या कोई स्टोरेज है, किचन है, यहाँ पे होना नहीं चाहिए. दैट इज वेरी इनऑस्पिशियस. यहाँ पे वेल्स अलाउड है क्योंकि यहाँ पे जितना भी पीट हो या वेल हो उसको एनर्जी ज्यादा बढ़े. अंडरग्राउंड टैंक भी हो सकते हैं. मंदिर यहाँ पे बैडी पोर्ट होना भी अच्छा है.
So this is the base direction in all these direction. ओके okay, अभी तक जो भी पढ़ाया है उसके बारे में कुछ क्वेश्चंस है तो पहले लेते हैं वो फिर आगे पढ़ते हैं. क्वेश्चंस नो मैम. ओके अभी तक का सब क्लियर है बिकॉज मंडे को मैं आपका टेस्ट लेने वाली हूँ तो अगर कुछ डाउट्स है तो अभी से आप पूछ लो. तो अभी हम देखते हैं ब्रह्मस्थान सेंटर पोर्शन ऑफ द हाउस और व्हाट एवर प्लीज प्लेस वी कैन से यू नो हमारे शरीर का सेंटर पोर्शन है वहां पे हमारी नाभि रहती है. जब भी हमारा जन्म होता है तो माँ से हम जुड़े हुए होते हैं तो फिर वो जिसको हम मराठी में बोलते हैं नाल काट के फिर वो हम अलग हो जाते हैं. तो वो पोर्शन है नाभि का हमारे शरीर वो हमारे शरीर के ऊर्जा का स्थान है. यहाँ पे 72 वेन्स का पूरा सर्कुलेशन होता है एक जाली होती है वहां से पूरे शरीर में वो ऊर्जा जो है उसका फैलाव होता है. वी गेट ऑल द एनर्जी फ्रॉम दैट सेंटर पोर्शन ऑफ आवर बॉडी. ऐसे ही वास्तु में भी ब्रह्म स्थान का महत्व होता है. उसको एक लोटस की तरह समझा जाता है और जो ग्रेविटेशनल फोर्स है या जो भी कॉस्मिक एनर्जी है उसका रिसेप्शन सेंटर ये होता है. जैसे अभी हम बात करें हमारे सबके घर पे राउटर है वे राउटर से हमें नेटवर्क मिल रहा है वी आर एबल टू कनेक्ट विद ईच अदर जस्ट लाइक दैट. ये ब्रह्मस्थान का काम है कि नॉर्थ ईस्ट और ब्रह्मस्थान का ये काम है कि वो सारी कॉस्मिक एनर्जी ग्रेविटेशनल फोर्स से भी एनर्जी आती है वो रिसीव करना और उसका इन इवनली और बहुत ब्यूटीफुली इसका सर्कुलेशन इससे घर में. तो ब्रह्मस्थान अगर बिगड़ा है या यहाँ वहाँ पे कोई दोष है तो सारे जोन बिगड़ जाते बिकॉज दैट इज द सर्कुलेशन सेंटर. इसलिए ब्रह्मस्थान का ख्याल करना या यू नीड टू कीप दिस एम्प्टी. जैसे पुराने जमाने में घर का जो सेंटर एरिया होता था पोर्च जिसको बोलते हैं वो एम्प्टी रहता था और बाकी चारों तरफ उसके अलग अलग रूम्स पुराने जमाने में करते थे लेकिन अभी ऐसे नहीं. अभी घर में अगर है तो आप मेजरमेंट लेके चेक करो कि कौन सा ब्रह्मस्थान आता है वहां पे कुछ वजन है या कुछ है वो ठीक नहीं होता है उसको जस्ट मूव इट समवेयर. इस तरह से ब्रह्मस्थान का महत्व. तो ये हमने 8 डायरेक्शंस और सेंटर इसके बारे में आज पढ़ा है. ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है व्हेन यू प्रैक्टिस अबाउट वास्तुशास्त्र और इंटीरियर वास्तु. यू विल बी पोजिशनिंग प्लेसिंग द फर्नीचर एंड एवरीथिंग इन दैट एरिया इन दैट जोन एज पर द एनर्जी और एलिमेंट. ओके यहाँ पे हम रुकते हैं और आपको अभी तक जो भी पढ़ाया है स्पेशली टुडेस टॉपिक इज वेरी इंपॉर्टेंट और यू सी ऑल द इमेजेस एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट्स एंड गेट इट वेरी क्लियर. ठीक है मंडे को हम फिर आई विल आस्क यू questions randomly anyone I can ask you should be able to answer and we will take written exam as well. One test. Okay so we will stop here and what was the number on the first day and what is the number today how many of you are present today. Okay let's see. ठीक है यहाँ पे रुकते हैं मंडे को मिलते हैं हम. ठीक है ओके ओके. दो दिन है. व्हाट आई वांट यू फ्रॉम यू पीपल फर्स्ट एनर्जी. ओके सेकंड जो भी अभी तक पढ़ा है ठीक से पढ़ना और आई विल आस्क एनीवन एनी क्वेश्चन रैंडमली एंड थर्ड इज आई विल टेक द टेस्ट.